इधर से। देख पेड़ के पीछे, पेड़ के पीछे देखो, पेड़ के पीछे, पेड़ के पीछे देखो, पेड़ के पीछे देख, पेड़ के पीछे देख कहाँ आ रही है। बैठ गए, देख लो भाई, डेंजर चुड़ैल है, बहुत डेंजर, बहुत डेंजर है भाई। अरे कहाँ गई यार? अरे भाई भाई कहाँ गई? यार यहीं पर, यहीं पर से यहाँ से देख, यहाँ से चुड़ैल है तब भी। अरे उसको पता लगाओ कहाँ गई यार, कहीं हो सकता है हम लोगों के पीछे ना हो। लगी ढूंढो जल्दी उसको, नहीं तो गला ना पकड़ ले। अरे ये आ गई, पास में आ गई, देखो तो कूद रही, पास में ना आ जाए भाई। जा रही, कहाँ जा रही? रुको, तलाश मिल गई है, पहले रुको, देखो कहाँ जाती है। आज मुझे लगता है ये अपना बदला लेना चाह रही है, इसके साथ कुछ दुर्घटना हुआ था। चलो पूछते हैं भाई। रुको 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 रुको, ढूंढो ढूंढो, कहाँ गई वो? कहाँ पर गई यार? कहाँ गई भाई? अरे वो बैठ गई वहाँ पर, तो गायब हो गई थी, फिर आ गई। शांत शांत, चुप रहो भाई, चुप रहो, कोई बोलो मत अभी। देखो कहाँ जाती है ये, देखो उठ गई अभी। क्या करना चाहती है हम सबके साथ? मुझे लगता है ये कहीं तो जाएगी। चले देखिए। अरे यार पास चलोगी तो मार डालेगी दोनों को। अरे अरे जा रही, रुको रुको, दो कदम और। अरे देखो यार, अब हम लोग को पता चल रहा है कि हम लोग आ रहे हैं तब जी यार। ये तो पुराने जमाने वाले कहे थे ना कि चुड़ैल को 4 आँख होती है, पीछे भी आगे भी। वो भी लगता है यार। ये अभी एकदम बाहर आओ, चलो एक काम करो, पंकज भाई को बुलाओ, एक बार देखिए, वो तो देखिए उससे हो सकता है उसकी वजह से ना भाई। हाँ तुम जाओ, बुला कर लाओ। अच्छा देखिए कहाँ पे है वो। रुक भाई मैं आ गया। पंकज भाई यार बचा लो यार। पकड़ नहीं पाए अभी तक तुम लोग? यार बहुत डर लग रहा है। अभी देखो करे कब कर, उधर से जा, मैं इधर से जाता हूं। पकड़ ही लेंगे आज। गई भाग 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 भाग। अरे भाई ये क्या था, हो गया भाई? ये कौन सी जगह है? नहीं देंगे हम लोग। नींबू यहाँ भी नींबू मेरा। क्या पंगा है? अभी भी बैठी है। लगता है चली गई, आजा। हेलो निकलो निकलो निकलो। ये तो वही है, मुझे ऐसा लग रहा है इनका ही घर है। वापस हो जाता हूँ और पंगा हो जाएगा। रविंद्र भाई तुम देखो तो। रविंद्र भाई आओ, तुम देखो। आओ भाई। अरे तुम लोग यार एकदम बेवकूफ हो। तुमको उसकी
के बारे में जानना था, लेकिन तुम लोग पता नहीं क्या कर रहे थे। इतना डरपोक हो कि डर के भाग गए। यहीं तो खा लेती क्या, हम नहीं थे। अच्छा देखो सब पहले से सामने दिखाई दे रहे हैं। इधर से आते पता नहीं लग रहा यार। गई कहाँ आखिर, गई तो गई कहाँ, समझ में नहीं आ रहा। गई हाँ यार देख रही है। हाँ यार चल यहाँ से जल्दी से साथ आते हैं। कभी भी हो जाती अब मैं यहाँ नहीं रुकूंगा। आगे वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और कमेंट करें।